तो दोस्तों दलदल में भी देखिए 49 एचपी कितना फास्ट मशीन चल रहा है। दलदल में भी देखिए, ये देखिए ये कमाल है, 49 एचपी है। दलदल में भी काफ़ी एकदम फास्ट चल रहा है। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगा आप लोग को तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। साहिब जीसीबी को सपोर्ट कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो साहिब जीसीबी को 400 सब्सक्राइबर आप लोग कंप्लीट कर दीजिए दोस्तों। ठीक है दोस्तों, बाय बाय।